Assalamu alaikum, class 8. Today we are going to start with a new poem, The Newcomer, written by Brian Patton. ये पोएम एक्चुअली बहुत सिंपल सी है. ये इंसान और जानवर दोनों को ही कंपेयर किया जा रहा है कि दोनों में एक हिस्स होती है कि डेंजर को पहचानते हैं, यानी खतरे की पहचान. जब इंसान किसी अजनबी को देखता है तो वो उससे घबरा जाता है. उसकी पहचान नहीं होती उसे कि वो किस तरह का आदमी है. उसे एक तरह का डर ही लगा होता है कि कहीं वो ऐसा ना हो कि वो हमें कोई नुकसान पहुंचा दे, कहीं वो हमारे लिए ख़तरा ना साबित हो. इसी तरह जानवरों में भी जब कोई जानवर किसी नए जानवर को अपने बीच में देखता है तो वो इसी तरह घबरा जाता है और वो यही सोचता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हम इससे कोई ख़तरा हो जाए या हमें कोई नुकसान पहुंचा दे. तो ये जस्ट सिंपल सी एक पोएम है. देयर इज समथिंग न्यू इन द रिवर, द फिश सेड एज इट swam. It's got no scales, no fins and no gills and ignores the impassable dam. यानी फ़िश कह रही है कि समंदर में जो रिवर में तालाब में जो चीज़ आई है एक स्ट्रेंजर है. उसके ना स्केल्स है हमारी तरह, ना फिन्स है और कोई गिल्स भी नहीं है हमारी तरह. और वो क्या करता है कि डैम्स को भी इग्नोर करता है, जबकि फ़िश डैम्स को इग्नोर नहीं करता. देयर इज समथिंग न्यू इन द ट्रीज, I heard a bloated thrush sing. It's got no beak, no claws and no feathers, and not even the ghost of a wing. अब यहाँ पर थ्रश एक सिंगिंग बर्ड है, छोटा सा परिंदा है. वो कह रहा है कि मैंने दरख्त पर एक ऐसा अजनबी देखा है जिसके ना बीक है, ना चोंच है हमारी तरह, ना क्लॉज है यानी उसके जो पंजे हैं, और ना ही कोई पर है उसके, और किसी किस्म की कोई विंग्स भी नहीं है. मतलब उड़ने के लिए जो पंख इस्तेमाल करते हैं वो पंख भी नहीं है इनके पास ना, इसके पास. देयर इज समथिंग न्यू इन द वॉरन, सेड द रैबिट टू द डोर. इट्स गॉट नो फर, नो आइज एंड नो पॉज, येट डिग्स डीपर देन वी डेयर गो. यानी कि वॉरन वो जगह है जहाँ पर रैबिट्स रहते हैं. तो अब यहाँ पर रैबिट कह रहा है कि ना हमारी जगह पर, हमारे एरिया में एक ऐसा कोई आया है. रैबिट किसे कह रहा है? डो को, यानी कि डियर का जो फीमेल वो है उसे कह रहा है कि यहाँ पर डियर को कह रहा है कि यहाँ पर एक ऐसा मतलब एक जानवर आया है जिसके ना हमारी तरह फर है, ना आँखें हैं और ना ही पॉज है. उसके बावजूद भी वो इतना डीप तक डिगिंग कर रहा है जितने तक हम भी हिम्मत नहीं कर सकते जाने की. There is something new in the whiteness, said the snow-bright polar bear. I saw its shadow on a glacier, but it left no paw marks there. अब यहाँ पे पोलर बेयर कह रहा है कि मैंने बर्फ़ में उसके पंजों की निशान तो मतलब मैंने किसी चीज़ को देखा है, लेकिन मैं उसका शैडो देखा है मैंने ग्लेशियर पे, लेकिन उसके बावजूद भी उसने अपने पंजों के निशान नहीं छोड़े कहीं भी. Through the animal kingdom, the news was spreading fast. No beak, no claws, no feather, no scales, no fur, no gills. It lives in the trees and the water, in the soil and the snow and the hills. And it kills and it kills and it kills. यानी ये कह रहे हैं कि पूरे जानवरों के रियासत में ये बात फैल गई है कि कोई ऐसा अजनबी आया है जिसके ना चोंच है, ना क्लॉज है, ना पंख है और ना स्केल्स है, फर भी नहीं है, गिल्स भी नहीं है. और वो दरख्त पे भी रहता है, पानी में भी रहता है, सॉइल में भी रहता है, स्नो में भी रहता है और हिल्स पे भी रहता है. और वो सिर्फ कत्ल करता है, मारता है और मारता है.